तो हेलो फ्रेंड्स, हम लोग सब जा रहे हैं। आप सभी देख सकते शिरकी जा रहे हैं ये पॉइंट पे। अभी सब हम लोग यहाँ में राना घाट ब्रिज का ऑपोजिट में रुके हैं। ये मेरा फ्रेंड सोनू है और भाई का नाम कादू है और एक भाई है और हम लोग सब साथ में हैं, देख सकते हैं।